हर ठंड के सीजन में आपके बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं। कभी सोचा है क्यों? कोल्ड, कॉफ और वायरल फ्लू इसलिए होता है क्योंकि विंटर में जर्म्स एक्टिव हो जाते हैं और बच्चों का इम्यून सिस्टम उनसे हार जाता है। पर टेंशन नहीं, थोड़ी सी केयर से आप कर सकते हो प्रोटेक्ट। पहला, वार्म कपड़े। दूसरा, बैलेंस्ड डाइट। तीसरा, रेगुलर हैंड वॉश। चौथा, स्टीम से कंफर्ट। अपने बच्चों की इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रखिए। कंसल्ट एक्सपर्ट पीडियाट्रिशियंस एट अर्श हॉस्पिटल, फरीदाबाद।